तोड़ना। जब लिखने गया तो कुछ ये लिख डाला कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। जानते हैं हम सब उसकी मर्दानगी को, हिंदुस्तान की जाबाज बेटी की एक कहानी थी। रुकी नहीं, थकी नहीं, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। चल पड़ी है अंग्रेजों के सामने, खुली तलवार उसने तानी थी। रुकी नहीं, थकी नहीं, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। झांसी को करना गुलामी से आजाद, ये बात उसने ठानी थी। आगे बड़ी तलवार तान के, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। फौलाद बन के, जाबाज बन के, अंग्रेजों की हुकूमत उसको हटानी थी। फौलाद बन के, जाबाज बन के, अंग्रेजों की हुकूमत उसको हटानी थी। अकेले ही चल पड़ी वो, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। औरत है तो क्या हुआ, कर सकती है दुश्मनों का संहार, ये बात दुश्मनों को बतानी थी। औरत है तो क्या हुआ, कर सकती थी दुश्मनों का संहार, ये बात दुश्मनों को बतानी थी। लड़ी वो, अड़ी वो, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अंग्रेजों के सामने घुटने नहीं टेकने, अंग्रेजों के सामने घुटने नहीं टेकने, ये बात उसने दिखानी थी। रुकी नहीं, थकी नहीं, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। झांसी है हम सबकी गुलामी की जंजीर, उसे हटानी थी। झांसी है हम सबकी गुलामी की जंजीर, उसे हटानी थी। अड़ी रही अपनी जीत पे, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। झांसी है हम सबकी, झांसी है हम सबकी गुलामी की जंजीर, उसे हटानी थी। जंजीर तोड़ के वो लड़ी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अंग्रेजों के सर काट के, तलवार को उनकी खून से रंग के, अंग्रेजों के सर काट के, तलवार को उनकी खून से रंग के, आजादी की वो दीवानी थी। खूब वाह लड़ी मर्दानी वो वाह तो झांसी वाली रानी थी। औरत जब चाहे तो माँ काली का रूप ले सकती है, वो बात उसको बतानी थी। वो बात उसको बतानी थी। अड़ी रही, डटी रही, आगे बढ़ी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी झांसी वाली वाली रानी रानी थी। थी। लक्ष्मी वाली रानी थी वो, झांसी वाली रानी थी। थैंक यू दोस्तों। दोस्तों एक बार मेरे साथ बोलिए, हिंदुस्तान हिंदुस्तान, हिंदुस्तान हिंदुस्तान, चल मेरे साथ तू सीना तान। चल मेरे साथ तू सीना तान। थैंक यू दोस्तों। खाली एटलो कही दू के लखवानो शौक छे, પછી મિમિક્રી કરવાનો શોખ છે, અને આવતા મહિનામાં એક ગુજરાતી ગીત લોન્ચ કરું છું, તો બધાય પ્લીઝ મને ફોલો કરજો, તો હું તમને વિડીયો મોકલીશ. થેન્ક યુ.